Hello guys, today we are going to learn that how to make a LAN port, LAN jack या फिर RJ45 jack भी इसी को बोलते हैं। RJ11 is used for telephone purpose and RJ45 is used for LAN purpose. LAN is local area network जहाँ भी हमको इंटरनेट शेयरिंग या फिर कैमरे में PoE with डेटा शेयरिंग के लिए हमको जब IP कैमरे लगाने होते हैं वहाँ भी हम इसको यूज लेते हैं। कंप्यूटर नेटवर्किंग में यूज आता है, इंटरनेट शेयरिंग में यूज आता है। वो एक RJ45 जैक सब लोगों ने देखा होगा। वो कैसे हम जैक प्रिपेयर करते हैं, कैट6 वायर में उसको कैसे लगाते हैं वो आज हम देखेंगे। ये कैट6 वायर होता है जिसके ऊपर एक जैक लगा होता है। इस जैक को हम बोलते हैं RJ45 जैक या फिर लैन पोर्ट। चारों तरफ से आपको अंदर अलग अलग कलर के वायर्स होते हैं। इस तरीके का ये एक पोर्ट होता है जैक जिसको हम यूज लेते हैं। इसके अंदर वायर डाल के इसको पंच करते हैं। ये RJ45 जैक। नाउ वी आर कमिंग टू द टूल्स। ये एक स्क्रू ड्राइवर है जिसकी दो साइड्स होती हैं। अभी हम दिखाते हैं। ये प्लस वाली साइड है, प्लस और माइनस। जो दो तरीके के स्क्रूज आते हैं उनको हम कसने, टाइट करने या खोलने के लिए यूज लेते हैं। इसकी साइड भी चेंज कर सकते हैं। जैसे निकाल के दूसरी साइड इंसर्ट हम इसमें कर देंगे तो ये साइड कन्वर्ट हो जाएगी। कहीं भी कोई स्क्रू लगाना है या उसको खोलना है उसके लिए हम इसको यूज लेते हैं। ये स्ट्रिपर या कटर इसको बोलते हैं। वायर को कट करने के लिए या पील करने के लिए भी हम इसको यूज लेते हैं। इसमें प्रेस करेंगे तो ऑटोमेटिक ऑटो लॉक हट जाता है और ये ओपन हो जाता है। जब हमको वापस इसको लॉक करना है तो ये प्रेस करके इस बटन को, स्क्रू को प्रेस करके ये लॉक हो जाता है। इसे दिखाते हैं आपको। इसको हम प्रेस करेंगे तो ये स्ट्रिपर या पीलर है। कटर भी इसको बोलते हैं। वायर कट, स्ट्रिप या पील दोनों मिल जाता है। ये भी वायर को आउटर कवर को पील करने के लिए यूज लेते हैं या कई बार हम पंच करते हैं वहां भी यूज लेते हैं। तो ये बताएंगे कैसे हम यूज। ये पर्ज या पंचिंग टूल है। जब भी जो आपका लैन पोर्ट है उसके अंदर आप वायर्स को इंसर्ट करके जब उसको पंच करते हैं तब वो उसके अंदर लॉक और पिन हो जाता है और कनेक्शन क्रिएट हो जाता है पिन्स और वायर की स्ट्रेन से। इससे आप टेलीफोन के वायर्स को भी पंच कर सकते हैं। पोल एंड फोर पोल जैक आता है इस तरीके से पंच। जब हम प्रेस करेंगे तो अब हम वायर की बात करते हैं तो इसमें कैट6 या कैट5 केबल यूज आती है। कैट5 और कैट6 केबल में टोटल 4 पेयर या फिर 8 वायर हम बोल सकते हैं। 4 पेयर और 8 वायर होता है। ग्रीन, ब्लू, ब्राउन एंड ऑरेंज और उनके व्हाइट। तो इस चार कॉम्बिनेशन इस तरीके की रॉ केबल होती है जिससे हम वायर को एक्सट्रैक्ट करते हैं। ये हम अभी जो फीलर देखा था इस तरीके से वायर को इंसर्ट करके और घुमाएंगे तो वायर का आउटर जो कवर है वो कट होके और अलग हो जाएगा। लॉक किया और इसमें और जैसे कवर को हल्का सा रोटेट करेंगे तो कवर हट जाएगा। अब हम इसके वायर्स को स्ट्रेट करते हैं। उसके लिए हम इन वायर्स को अलग करेंगे। इसमें अंदर एक थ्रेड होता है उसको कम कट कर देते हैं। वायर्स के अलावा जो थ्रेड है और फिर इन वायर्स को स्ट्रेट करेंगे जिससे कि हम उस RJ45 जैक में इसको इंसर्ट करते हैं। तो हमने सारे वायर्स को अलग किया और जो ये स्ट्रेन एक अलग से रखा है, स्ट्रेन को हम कट करेंगे। ये पर्जिंग टूल में कट का भी ऑप्शन आता है, कटर का भी। यहाँ से हम वायर को भी कट कर सकते हैं, इसको भी कट कर सकते हैं। ये कैट6 केबल के वायर हैं। इस तरीके से हम किसी भी सरफेस का यूज ले सकते हैं। जैसे स्क्रू ड्राइवर भी यूज ले लिया, पेन भी यूज ले सकते हो। कोई भी प्लेन सरफेस, सर्कुलर या सिलेंड्रिकल, जिससे कि वायर स्ट्रेट हो जाए, जिससे हमारे जैक में इजीली इंसर्ट हो जाएंगे। उसके बाद इसकी कलर कोड्स की बात करते हैं। किन कलर कोड्स के अकॉर्डिंग हम इसको स्ट्रेट करके और हमारे RJ45 जैक में इंसर्ट करेंगे। उसके लिए हम दो स्टैंडर्ड कलर कोड जिनको हम यूज ले सकते हैं। अगर और कोई कलर कोड यूज लेना चाहें किसी और फॉर्मेशन में तो वो भी यूज ले सकते हैं। बट हमें जो ध्यान रखने वाली बात है वो है कि जिस भी नेटवर्क या जिस बिल्डिंग में हम काम कर रहे हैं यहाँ पे इंटरकनेक्शन होना है।
उस पूरी बिल्डिंग में सेम कोड इस्तेमाल होना चाहिए। अगर आपने बीच में कोड चेंज कर दिए तो वायर चेंज रहेंगे और जो हमारा सिग्नल है वो ट्रांसमिट नहीं हो पाएगा, क्योंकि अल्टीमेटली जैक का काम एक लैन पोर्ट को दूसरे लैन पोर्ट से कनेक्ट करना है। तो अगर पिन नंबर 1 से पिन नंबर 1 कनेक्ट होनी है और आपने ग्रीन की जगह वायर चेंज कर दिया दूसरी साइड, तो वो पिन कनेक्ट नहीं हो पाएगी, कोई और पिन कनेक्ट। तो दो कैटेगरी होती है, टाइप ए एंड टाइप बी। टाइप ए का कोड हम देखते हैं एक नंबर से, ग्रीन वाइट ग्रीन, ऑरेंज वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ऑरेंज, ब्राउन वाइट एंड ब्राउन, ये टाइप ए कैटेगरी है। ऐसे ही टाइप बी होती है, ये टाइप बी कैटेगरी है। कुछ चेंजेस आए हैं, अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा। ऑरेंज वाइट से स्टार्ट हो रहा है, टाइप ए जो है वो ग्रीन वाइट से स्टार्ट होता है, देखिए ये टाइप बी है जो ऑरेंज वाइट से स्टार्ट हो रहा है। तो ये कॉम्बिनेशन है, नेट पे भी इजीली मिल जाता है, आप नोट करना चाहेंगे। पिन नंबर कैसे डिसाइड करेंगे वो भी आपको दिखा रखा है फोटो प्लग में। आप पेन को ऊपर की साइड रखेंगे, अभी हम उधर भी देखेंगे जब पल्स करेंगे या पंच करेंगे वायर्स को अंदर, तो कौन सा कलर कहाँ पे यूज आएगा। दोनों कैटेगरी में से कोई सी भी कैटेगरी आप यूज ले सकते हैं। आपको अगर कोई थर्ड कैटेगरी अपने हिसाब से बना के लेनी तो वो भी देंगे। व्हाट इज टू बी टेकन केयर, स्पेशली हमको ये ध्यान रखना है कि जो कोड हम यूज ले रहे हैं वो पूरी बिल्डिंग में सेम चलना है। ऐसा नहीं कि एक जैक तो हमने टाइप ए का बना लिया, एक टाइप बी का बना दिया और कुछ और का बना दिया, दैट विल नॉट बी ओके, और वो वर्क नहीं करेगा। तो इसमें आपको प्रॉब्लम आएगी और प्रॉब्लम को ढूंढना भी बहुत मुश्किल होगा। ये टाइप ए है और ये टाइप बी कैटेगरी है। नाउ कम बैक टू दी पर्जिंग ऑफ वायर इन दी RJ45 प्लग। ये वायर्स हम अलग करके स्ट्रेट करेंगे अभी, देखिए धीरे धीरे सारे वायर्स हमने अलग किया। ये हम वायर्स को अलग करके और हमने देखिए ऑर्डर में अरेंज कर दिया है। टाइप ए कैटेगरी जो थी उसी ऑर्डर में हमने अरेंज किया है। कलर कोड्स आपको दिख जाएंगे, इट्स ग्रीन वाइट ग्रीन, और उसके बाद है ऑरेंज वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ऑरेंज, ब्राउन वाइट एंड ब्राउन। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो टाइप ए कैटेगरी है उसके लिए यही कलर कोड है। ग्रीन वाइट से स्टार्ट हो रहा है, ग्रीन वाइट ग्रीन, ऑरेंज वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ऑरेंज, ब्राउन वाइट एंड ब्राउन। तो सेम कलर्स हमने यूज लिए। अब हम कटिंग टूल कैसे यूज लेते हैं पर्जिंग या पंचिंग टूल में से, वो हम देखते हैं। जो एक्सेस में है हमारे पास उनको हम कट करके, जो वायर्स हमारे पास एक्सेस में है उनको हम कट कर देंगे। ये हमने कट कर दिया। अगेन एक बार स्ट्रेट कर लेंगे जिससे कि हम RJ45 प्लग में इसको इंसर्ट कर पाए इजीली। कलर्स फिर से एक बार चेक कर लेंगे, अगर अभी भी कोई वायर एक्सेस में है तो उसको फिर से कट कर देंगे। ये एक वायर है तो हम इसको कट करना पड़ेगा, अदरवाइज ये इंसर्ट नहीं होगा प्लग में। अब हम RJ45 प्लग लेंगे और उस तरीके से पिंस को ऊपर रखेंगे जिससे कि 1 नंबर पिन जो है वहां पे ग्रीन वाइट चले जाएगा ऑटोमेटिकली, और इसको धीरे धीरे इसके अंदर इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट होते ही ये अंदर जाके एक बार जैसे ही लाइंस में अलाइन हो जाएगा उसके बाद ये अलाइनमेंट नहीं बिगड़ेगा। इनिशियली आपको केयरफुली इंसर्ट करना है, जैसे ही हाफ ऑफ द पार्ट कवर हो जाए तो आप फ्रीली आप उसको प्रेस कर सकते हैं। देखिए हमने पूरा प्रेस करके अंदर टच कर दिया। अब आप इसके साइड्स को चेक करेंगे तो वायर देखिए एंड तक पहुंच चुका होगा, दिख रहा है वायर एंड तक। इस साइड भी आपको वायर एंड तक दिख रहा है, और जितना हम इसको प्रेस कर सकते हैं फ्रंट साइड में भी हमको कॉपर दिख जाएगा। इधर से देखेंगे तो देखिए कॉपर दिख रहा है हल्का सा वायर्स का हमारे को, इट मीन्स वायर पूरा इंसर्ट हो चुका है। अब हम इसको पूरा इंसर्ट करके थोड़ा फोर्स लगा के हमारे पंचिंग टूल को यूज लेंगे इसको पंच करने के लिए। ये हमारा पंचिंग टूल था जिसमें सेंटर वाला जो है वो लाइन के लिए ऑप्शन था 8 पोल्स के लिए, तो ये हमने इसके अंदर इंसर्ट किया। इंसर्ट करके और ये हमने इसको पंच कर दिया। पंच करते ही क्या होगा, अब पंच करते ही जो है इसने सारी पिंस को प्रेस कर दिया। प्रेस करते ही ये स्ट्रेन्स के अंदर इंसर्ट हो गया है। फिर से हम वापस से इसको प्रेस कर सकते हैं, एक बार प्रेस करने के बाद कोई दिक्कत नहीं, हम बार बार भी प्रेस करेंगे तो कोई इश्यू नहीं आएगा, उससे पूरा प्रेस हो जाएगा बस।
तो ये जो कॉपर वाला पार्ट है ये स्ट्रेन्स के अंदर पंच हो जाएगा और कनेक्शन क्रिएट हो जाएगा। कलर कोड फिर से वेरीफाई कर सकते हैं। ये हमारा लैन का पोर्ट जैक जो है वो बन के तैयार है यूज करने के लिए। अब जहां भी हमको इसको यूज लेना हम यूज ले सकते हैं। तो दिस इज हाउ वी मेक ए लैन पोर्ट, लैन जैक, RJ45 जैक। इस तरीके से हम ये जैक प्रिपेयर करते हैं जिसको हम CCTV में भी यूज लेते हैं और जो हमारे ये लैन वायर्स, नेटवर्किंग, इंटरनेट शेयरिंग्स होती है उसके अंदर भी हम इसको यूज लेते हैं। थैंक यू वेरी मच।